you present here and welcoming you all from the bottom of my heart. The peace, the calm, the serenity of having conversations with you all always remain absolutely unmatched. So to take you through a journey of wellness and peace, we have a session on a very, very relevant topic, that is air therapy and mental wellness. The power of change lies within us. A step towards change is a step towards destination of a healthy self, better self, and a brighter self. So today's session will address the most important element towards a healthier self, that is the air. The air is the soul of living creatures. Not only this, it also promotes mental wellness. This not only enhances our ability to think and feel, but also creates a positive impact on our physical and social well-being. So today's session will help us in overcoming areas of concern in our body. So for this, we have Tanu Gupta with us, who will be taking us through this journey of becoming a better and a healthier self of ourselves. So Tanu Gupta is a medical yoga consultant and motivational counselor. She is also the founder of Ayush Global Foundation that has been working for the last 12 years to deal with physical, mental, and emotional diseases of people. They have treated them successfully through medical yoga and motivational counseling. Ayush Global Foundation is mainly working with corporate sector, senior citizen associations, and mental health organizations. Their aim is to make the society physically, mentally, and spiritually healthy through medical yoga. So Tanu, welcoming you on behalf of the whole Imuha family, and welcome to this Elder Art on our Elders' first ever festival, which has been held. Hello, Rishi, how are you? I am good and wonderful having you here. Yes, and I'm really looking forward to today's session, and it seems to be, you know, a very, very different thing from what we've been hearing, and it's a different field that you're getting into. Wellness we have been talking about, but air therapy is something which I don't think many of us have heard, you know, commonly as such. It's a very uncommon kind of a therapy that we're talking about here. So really looking forward to it. And of course, since you are working with the senior citizens, you would be also aware of the problems that they have and the kind of, you know, wellness that we're trying to achieve here. So over to you and welcome once again. Thanks a lot. Start. Hello everyone, I hope you all will see you. What is the yoga? Yoga is the classical Indian form that creates a dynamic connectivity between mind, body, and soul. We can start yoga at any age. योगा को स्टार्ट करने का कोई एज नहीं है. इस वक्त हम जो बात करने जा रहे हैं वो कर रहे हैं मेंटल वेलनेस, इवन वेलनेस फॉर एंटायर लाइफ, एंटायर बॉडी, एंटायर माइंड. योगा किस तरह हेल्प कर What is the yoga? Yoga सिर्फ physical disease को improve नहीं करता, mental disease को improve नहीं करता, ये हमारी entire life पर काम करता है. Physically, mentally and spiritually. जब हम योग करते हैं तो उसका effect हमारी entire life पर होता है. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारा माइंड हमारी बॉडी को ऑपरेट करता है. माइंड जो है वो डायरेक्टर होता है. माइंड जो बोलता है बॉडी वही करती है. माइंड से दो वेव्स दूरी होती हैं, सिंपैथेटिक एंड पैरासिंपैथेटिक वेव्स. सिंपैथेटिक वेव्स होती हैं राइट साइड, यानी कि सूर्य नाड़ी जिसे आप जानते हैं. पैरासिंपैथेटिक वेव्स होती है लेफ्ट, यानी कि चंद्र नाड़ी, जो हमारे इमोशंस को बैलेंस करती हैं.
उसी पर मैं आपसे बात करने चाह रही हूँ कि हम अपनी वेलनेस को कैसे प्रोग्रेस कर सकते हैं, अपनी वेलनेस को और बूस्ट कैसे कर सकते हैं, राइट? सो स्टार्ट. सबसे पहले आप कोई भी वर्कआउट करते हैं, कुछ भी आप करते हैं, तो उसमें सबसे पहले हमें स्टेबल होकर बैठना है. ये नहीं कि हमें नी पेन है तो हमने नी पर एक्सरसाइज शुरू किया, हमें बैक पेन है तो हमने बैक स्ट्रेचिंग शुरू कर दिया, हम एंजाइटी फील कर रहे हैं तो हमने प्राणायाम शुरू कर दिया, मेडिटेशन शुरू कर दिया. नो. आपका जो भी मेंटल बैलेंस है, अच्छा है बुरा है, लाइट फील कर रहे हैं, लो फील कर रहे हैं, हाइपर फील कर रहे हैं, आपने एक शेड्यूल प्लान करना है. वो शेड्यूल आपने अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग सेट करना है कि आपको पूरा दिन में आपकी जो जो एक्टिविटीज होती हैं तो आपने उसके अकॉर्डिंग, जैसे 30 मिनट्स आपको मिलते हैं, 40 मिनट्स मिलते हैं, 25 मिनट्स मिलते हैं. मैं आपको वही शेड्यूल आज सेट करने में आपका मदद करूंगी कि किस तरह से आप रेगुलर अपनी एवरी डिसीज पर कंसर्न करते हुए अपनी एंटायर लाइफ को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं थ्रू मेडिकल योगा. मेडिकल योगा में खाली वर्कआउट ही इंक्लूड नहीं है, इसमें हम काउंसलिंग यानी विचारों का आदान प्रदान, क्योंकि जब तक हम अपने थॉट्स शेयर नहीं कर सकते, नहीं करेंगे, तब तक हमें वेलनेस नहीं आ सकती है. थॉट शेयर करने के बाद हमें उसका राइट फीडबैक मिलना चाहिए, राइट आंसर मिलना चाहिए. उसके बाद हम शुरू करते हैं अपने ब्रेन पर काम कि जो आज हमें डिस्टरबेंस हुई थी वो फ्यूचर में रिपीट ना हो. अंडरस्टैंड? कैसे कर सकते हैं, किस तरह से हम अपने शेड्यूल को प्लान कर सकते हैं? खुद हम अपने योगा इंस्ट्रक्टर बन सकते हैं, सेल्फ योगा इंस्ट्रक्टर. कैसे कैसे हम खुद को मोटिवेट कर सकते हैं? लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल, प्लान योर शेड्यूल. 6 AM टू टिल 10 PM, यानी सुबह 6 बजे से लेके रात को 10 PM, 10 बजे तक का शेड्यूल आपने फिक्स करना है. और उसके लिए आपने डिटरमाइंड होना है कि आप उस शेड्यूल को पूरी तरह फॉलो कर सके, राइट? सो सबसे पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल, जब आप सुबह उठते हैं, उठने के बाद ठीक है, आप वाटर इनटेक करते हैं, आपके जो रूटीन के होते हैं, जैसे कि आप वॉशरूम जाते हैं, व्हाटएवर जो भी आपके शेड्यूल होते हैं, सबसे पहले ब्रेन पर काम करना है. ब्रेन पे भी काम करने से पहले ब्रीदिंग पर काम करना है, क्योंकि हमारे इमोशंस हमारी ब्रीथ को इफेक्ट करते हैं. सपोज आपको कोई हैप्पी न्यूज मिला, आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गए, एक्साइटमेंट में जो श्वास है वो बहुत ज्यादा बढ़नी शुरू हो गई. आपको कोई सैड न्यूज मिला, आप स्ट्रेस में आ गए, स्ट्रेस में आने के बाद हमारा श्वास स्लो हो गया, एंगर आया, गुस्सा आया और श्वास फूलने लगा. तो क्या हुआ कि एक सिचुएशन बना, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इमोशन बना, और अकॉर्डिंग टू इमोशन हमारी ब्रीदिंग इफेक्ट हो. अब यहां से काम शुरू करना है कि सबसे पहले जो इफेक्ट हुआ है ब्रीदिंग, ब्रीदिंग को स्टेबल कर लीजिए. जैसे ही ब्रीदिंग स्टेबल हो जाएगा, आप लाइट फील करेंगे, आपको आपके इमोशंस बैलेंस मिलेंगे. इमोशंस बैलेंस होने के बाद चाहे सिचुएशन कोई भी होगी, लेकिन आपके जो इमोशंस हैं वो बैलेंस होने की वजह से हम सिचुएशन को टैकल कर पाएंगे. जब इमोशंस बैलेंस होंगे, माइंड स्ट्रेंथ बिल्कुल स्टेबल होगा, आप तभी हम वर्कआउट कर सकते हैं, चाहे आप हैं, चाहे मैं हूं, कोई भी अभी होंगी. वर्कआउट करने के लिए माइंड और बॉडी का स्टेबल होना, इवन हैप्पी होना बहुत जरूरी. माइंड हैप्पी होगा, बॉडी भी हैप्पी होगी, यानी कि बॉडी में एनर्जी लेवल और ज्यादा बढ़ेगा, राइट? बॉडी का एनर्जी लेवल बढ़ना, एक अपने आप में एनर्जाइज फील करना, इट मींस वी आर हैप्पी.
ठीक है. सो हाउ वी कैन बूस्ट आवर हैप्पीनेस, थ्रू योगा, राइट. फर्स्ट ऑफ ऑल रेगुलर एयर थेरेपी सेशन करना है 10 मिनट्स. आप वर्कआउट कर पाते हैं नहीं कर पाते, जरूरी नहीं कि आप रेगुलर करें, आप ट्वाइस अ वीक भी कर सकते हैं, ट्वाइस अ वीक भी कर सकते हैं, लेकिन एयर थेरेपी यानी मेंटल हेल्थ पर काम रेगुलर करना है, क्योंकि माइंड बॉडी को कंट्रोल करता है. जब माइंड और बॉडी दोनों हेल्दी होता है तो आप सोसाइटी को एक ग्रेट सर्विस दे पाते हैं. क्लियर. सो मैं आज आपको 6 राउंड बता रही हूं कि जो हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम से कनेक्टेड होते हैं, रिस्पिरेटरी सिस्टम को परफेक्ट करते हैं. हमारी जो वेव्स हैं दो, पैरासिंपैथेटिक एंड सिंपैथेटिक, यानी कि सूर्य और चंद्र नाड़ी, इन दोनों को वो बैलेंस करते हैं. क्योंकि जो चंद्र नाड़ी है, जो यानी कि लेफ्ट साइड है, वो इमोशंस को प्रेजेंट करती है, रिप्रेजेंट करती है. यदि चंद्र नाड़ी प्रॉपर वर्क नहीं होती है तो इमोशंस डाउन होते हैं, लो फीलिंग होती है. अक्सर आपने नोटिस भी किया होगा कि जब आप सैड होते हैं, स्ट्रेस में होते हैं, तो लेफ्ट नोस्टिल ब्लॉक होती है, राइट. और जब गुस्सा आ रहा होता है तो राइट नोस्टिल ब्लॉक होती है. सो सबसे पहले मैं एयर थेरेपी पे बात करूंगी, उसके बाद हम आगे का बात करेंगे. एयर थेरेपी किस तरह से हमें करनी चाहिए जिससे कि हम होल डे अपने आप को एनर्जाइज एंड परफेक्ट फील कर सके. उसके बाद मैं आपको कुछ योगिक थेरेपीज बताऊंगी. सबसे पहले आपने करना है 2 नाड़ियां यानी 2 वेव्स, सन एंड मून. सबसे पहले याद रखिए हमारा फेस 2 पार्ट्स में डिवाइड है. फेस का राइट साइड सन को रिप्रेजेंट करता है, लेफ्ट साइड मून को रिप्रेजेंट करता है, राइट. राइट नोस्टिल से हमेशा गर्म श्वास आती है, लेफ्ट से ठंडी आती है, तो हमें इन दोनों को बैलेंस करना है, ठीक है. ना बहुत ज्यादा गुस्सा हो, ना हमें बहुत ज्यादा सैड फीलिंग हो, बैलेंस. सबसे पहले हमें राइट नोस्टिल को लॉक करना है और लेफ्ट से स्मूथली, जैसे कि हम फ्लावर को थ्रो करते हैं, फूल को फेंकते हैं, इस तरह आपने श्वास को फेंकना है. ओके. इनहेल नहीं करना, बहुत लाइट एक्सहेल करना है. कैसे? इमेजिन कीजिए जमीन से पानी निकल रहा है, अपने आप पानी निकल रहा है और हम उसे मग से भर के फेंक रहे हैं, फिर मग से भर के फेंक रहे हैं, फिर मग से भरकर फेंक रहे हैं. इसी तरह हमारे लंग्स में ऑटोमेटिकली श्वास जनरेट होती है, सिर्फ हमारा काम है उसे फेंकना. लुक हियर. और इसमें हम फूल को इमेजिन करेंगे, जिस तरह फूल को फेंकते हैं उसी तरह, उसी सॉफ्टनेस से हम ब्रीथ को फेंकेंगे. इस तरह से जब अगर आप बिगनर हैं तो आप 20 स्ट्रोक्स लेफ्ट नोस्टिल से करेंगे, ओनली 20. उसके बाद आप राइट नोस्टिल को लॉक करेंगे और राइट ट्वेंटी राइट से आप एक स्टॉक का सेट करेंगे कि आज आप 20 करेंगे, 20-20 each, यानी हमने 20 लेफ्ट से किया, यानी 20 टाइम हमने लेफ्ट से श्वास को फेंका, 1 सेकंड में 1 बार हमने एक्सहेल किया, 20 टाइम राइट नोस्टिल से फेंका. फर्स्ट थिंग इज दैट कि आपने एक बात को जरूर याद रखना है कि स्टार्टिंग लेफ्ट नोस्टिल से नहीं करनी है, राइट से कभी भी नहीं करनी. आपने लेफ्ट से किया, फिर उसके बाद आपने राइट से किया, अब हम दोनों नोस्टिल से 20 टाइम करेंगे. ट्वेंटी से दोनों टाइम हो गया, ये 3 राउंड है.
ठीक है, इन तीन राउंड में यदि हम बिगनर्स हैं तो हमें 20 या 25 से ही स्टार्टिंग करनी है। यानी सबसे पहले लेफ्ट से ब्रिथ को थ्रो करना है, ओनली कॉन्सेंट्रेशन एक्सहेल कोऑर्डिनेशन लंग्स, यानी कि लंग्स में श्वास आ रही है, हमें सिर्फ उसको थ्रो करना है। सो 20 टाइम हम लेफ्ट से करेंगे, 20 टाइम हम राइट से करेंगे और 20 टाइम हम दोनों से एक साथ करेंगे। ये कंप्लीट हो गया, राइट। इसको करने से सबसे पहले जो हमारी नोस्ट्रिल में कहीं भी ब्लॉकेज थी वो ब्लॉकेज रिमूव होगी, यानी हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं डीप ब्रीदिंग के लिए। क्योंकि अगर नोस्ट्रिल ब्लॉक है, इमोशंस इंबैलेंस है, तो डीप ब्रीदिंग पॉसिबल नहीं है। जब तक हम डीप ब्रीदिंग नहीं कर सकते, हम मेडिटेशन के लिए रेडी नहीं है, हम प्राणायाम्स के लिए रेडी नहीं है, राइट। अब नेक्स्ट राउंड में हम लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं थ्रू भस्त्रिका। ये जो भस्त्रिका है ये ओरिजिनल फॉर्म भस्त्रिका की नहीं है, इट्स अ ट्रिपल एस, शॉर्ट सॉफ्ट स्मूथ ब्रीदिंग विद रिदम, राइट। तो इसको कैसे करना है, राइट नोस्ट्रिल को लॉक करना है और लेफ्ट से ठक ठक पर कॉन्सेंट्रेशन। राइट नोस्ट्रिल लॉक एंड ठक ठक पर कॉन्सेंट्रेशन। ये ठक ठक है इस तरह से, ये यानी कि ब्रीथ इन आउट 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 इन आउट। श्वास को डीप ब्रीदिंग नहीं करनी है, जैसे कि सपोज एंट्रेंस पे कोई आया फिर वो आउट हुआ, फिर वो आया फिर वो गया, फिर वो आया फिर वो गया, राइट। एंट्रेंस से हमने उसको पूरा अंदर नहीं आने दिया, राइट। तो ये ब्रीदिंग इसी तरह करना है, इसको डीप ब्रीदिंग तक नहीं लेके जाना है, इसको बस नॉर्मल ठक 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 करना है। तो सबसे पहले फिर भाई आप जब भी ब्रीदिंग स्टार्ट करेंगे लेफ्ट से करेंगे, कभी भी राइट से शुरू नहीं करेंगे, यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, राइट। सबसे पहले हमने किया, इसमें आप 30 का टारगेट सेट करेंगे, इसमें 30 इजीली कंप्लीट हो जाता है, इसलिए इसमें आप जब शुरू करेंगे, यदि आप बिगनर हैं तो आप 30 का टारगेट इसमें कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले लेफ्ट नोस्ट्रिल से 30 टाइम ठक ठक करेंगे। अभी इस सेशन इस अभी मैं आपको थोड़ा समझाने के बाद हम इसको प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप लेफ्ट नोस्ट्रिल को लॉक करेंगे, राइट से 30 टाइम ठक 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 पर कॉन्सेंट्रेशन। जब हम पियानो बजाते हैं तो हमारा जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो रिदम पर होता है, तो यहां भी आपने ठक ठक की रिदम को मेंटेन रखना है, दैट्स इट। थर्टी राउंड्स कंप्लीट हो गए, अब थर्ड राउंड करना है। थर्ड राउंड हमें कैसे करना है, थर्ड राउंड के लिए हमें अपनी दोनों उंगलियों को नोस्ट्रिल का साइड में रखना है इस तरह से, और ये साइड में रखना है, नोस्ट्रिल को प्रेस नहीं करना। हमारी नोस्ट्रिल का ये वाला हिस्सा होता है, ठीक है ना, जो जो नोस्ट्रिल फेस से जुड़ा होता है, तो बस अपना जो ये इंडेक्स फिंगर है इसको यहाँ पे रखना है और थर्टी टाइम करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपने क्या देखनी है, आपकी नोस्ट्रिल ब्लॉक है, आपके इमोशंस जैसे भी हैं, अच्छे हैं, सैड हैं, लो फीलिंग्स हैं, आपने उस चीज को बिल्कुल भी नोटिस नहीं करना है। आपने अकॉर्डिंग टू योर कैपेबिलिटी ये प्रोग्राम कंटिन्यू रखना है। ये 6 राउंड है, 3 हमें हमने किया कि हमने श्वास को फेंका और 3 में हमने ठक ठक किया, राइट। उसके बाद 3 राउंड और हैं,
इट्स अ चंद्र भस्त्रिका, सूर्य भस्त्रिका एंड सूर्य चंद्र भस्त्रिका, यानी कि लेफ्ट से लेंगे राइट से फेंकेंगे, लेकिन वो हम करेंगे पहले ये 6 राउंड कंप्लीट होने के बाद, क्योंकि इन 6 में परफेक्शन, क्योंकि ये बेसिक राउंड है। अब आपको इस ब्रीदिंग से बेनिफिट क्या है, यदि इस वक्त आप में से किसी को भी हेडेक है या कोई भी स्ट्रेस में है जिसकी वजह से ये वाला हिस्सा डिस्टर्ब हो रहा है, कई बार हम टेंस्ड होते हैं तो या तो हमारा ये वाला हिस्सा पेन करता है या यहाँ पर भारीपन लगता है एक चीज को लगातार सोचते रहने से, तो सबसे पहले तो क्या है कि वो जो बोझ है, वो जो हैवीनेस है हमारे सर पर, हमारी आंखों के आगे, ये ब्रीदिंग आपको वो लाइट कर देगा, क्योंकि आपकी जो ब्रीदिंग डिस्टर्ब हुई थी इमोशंस की वजह से, ये उसको पूरी तरह से लाइट कर देगा। इसको लाइट करने के बाद आप आगे की प्रोग्रेस की तरफ मेडिटेशन, प्राणायाम, आप जो करना चाहे वो कर सकते हैं, बिना इसके बॉडी के अंदर एनर्जी नहीं आती है। दूसरा चीज इंपॉर्टेंट, यदि आप में से कोई नोटिस करता है, लिखता है, तो सबसे पहली चीज आप ये लिखिए कि जब भी आप ब्रीदिंग शुरू करेंगे तो आप लेफ्ट नोस्टिल से स्टार्ट करेंगे। दूसरा राउंड जो है सबसे इंपॉर्टेंट, कि आप जब भी वर्कआउट करते हैं या योगा करते हैं तो सबसे पहले ब्रीदिंग करेंगे डायरेक्ट बेड से उठकर या सोकर उठकर, आप डायरेक्ट बॉडी मूवमेंट्स नहीं करेंगे। और आप करते भी हैं तो ये आपने नोटिस किया होगा कि उतने अच्छे रिजल्ट हमें नहीं मिलते हैं जितने अच्छे मिलने चाहिए। कुछ रूल्स होते हैं वर्कआउट करने की। थर्ड थिंग, कि जब भी आप डिस्टर्ब हो उस टाइम पे आप वर्कआउट नहीं करेंगे, सबसे पहले आप मेडिटेशन या प्राणायाम करेंगे। जब आप मेडिटेशन या प्राणायाम करेंगे तो उससे पहले आप ये 6 राउंड जरूर करेंगे, क्योंकि ये 6 राउंड आपकी ब्रीदिंग को लॉन्ग डीप करेंगे, आपकी ब्लॉकेज को खत्म करेंगे, रिस्पिरेटरी सिस्टम को क्लियर करेंगे। जब रिस्पिरेटरी सिस्टम क्लियर होगा, जो कि नोस्टिल से लेके लंग्स तक होता है, आप तब उसके बाद जब आप ब्रीदिंग या प्राणायाम करेंगे तो वो सबसे इंपॉर्टेंट प्राणायाम होगा। ठीक है, सबसे पहले ये बेसिक चीज है कि ब्रीदिंग को ठीक करना है। जब ब्रीदिंग ठीक होगी वो वेलनेस का पहला स्टेप है। अब सेकंड स्टेप, बेसिक आज हम जरूर करेंगे जो 6 राउंड है, लेकिन आप पहले सारे स्टेप लिखिए कि वेलनेस कैसे कर सकते हैं, मेंटल वेलनेस। सेकेंड राउंड जो सबसे इंपॉर्टेंट राउंड हमारा होता है, उसमें सबसे पहले आपने टाइम शेड्यूल को डिटरमाइन करना है। समझ लीजिए कि हम सब इस वक्त आर्मी में हैं, यानी हमें खुद को फोर्स करना है। शेड्यूल का मतलब होता है कि जिस टाइम पर हमने जो शेड्यूल प्लान किया रिटर्न में, उसकी एक हार्ड कॉपी आपके पास होनी चाहिए कि आपने जो पहले दिन नेक्स्ट डे का शेड्यूल प्लान किया तो वो राइट टाइम पर टिक होना चाहिए। सपोज आपने 8:30 यदि ब्रेकफास्ट लिखा है तो 8:30 का मींस है कि 8:30 पर आपका ब्रेकफास्ट होना चाहिए, 8:45 नहीं। फैमिली में बाकी लोग करते हैं नहीं करते डजंट मैटर, आपका 8:45 या 8:30 पर होना चाहिए। सेकेंड थिंग, कि ब्रेकफास्ट के 2 घंटे के बाद आपने एक फ्रूट लेना है, वो भी सीजनल फ्रूट। काफी लोग अनसीजनल फ्रूट्स लेते हैं, ठीक है, अनसीजनल कोई भी फ्रूट आपने नहीं लेना है, आपने सीजनल फ्रूट लेना है, सिर्फ एक फ्रूट, फ्रूट चाट नहीं, मल्टी फ्रूट्स नहीं लेने, सिर्फ एक फ्रूट लेना है, कोई भी एक सीजनेबल फ्रूट। जैसे इस वक्त नाशपाती है, ठीक है, तो इस वक्त नाशपाती लेना है, एप्पल ले सकते हैं। अब आपने शेड्यूल खुद प्लान किया था या आपने खुद ही लिखा था अपना एक पेपर पे कि मैं 12:30 बजे लंच करूंगी, मैं 12:30 पर लंच करूंगी, तो आप 12:45 पर कैसे पहुंचे, यहां से आप फिर डिस्टर्ब हो गए। तो 12:30 मीन्स
या 1 PM आप खुद डिसाइड करेंगे अकॉर्डिंग टू योर शेड्यूल, तो आप 1 PM आपने लंच कर लिया, राइट? शाम का चाय, रात का डिनर, वो आप प्लान करेंगे, ये हो गया। अब बात हम तो कर रहे हैं योगा की, कि हम योग किस वक्त करेंगे। तो योग हम दो टाइम करेंगे 15-15 मिनट्स के लिए, आप एक घंटा नहीं करेंगे। 15-15 मिनट्स देने हैं आपने पूरा दिन में दो बार खुद को। सुबह अक्सर आप मुझे बस अपना फिंगर रेज कर दीजिएगा, क्योंकि सबका म्यूट है, कि कितने लोगों का सुबह एक नोस्ट्रिल ब्लॉक होता है जब आप सुबह सोकर उठते हैं, फिंगर रेज कर दीजिए। एक नोस्ट्रिल किसका ब्लॉक होता है? किसी का नहीं होता। अक्सर जब लोग सुबह उठते हैं तो उनका एक नोस्ट्रिल ब्लॉक होता है, ठीक है? और अगर नहीं होता तो और भी अच्छी बात है। सबसे पहले आपने ब्रेन पर काम करना है, ऊपर से चलना है, क्योंकि पूरा दिन ब्रेन ही आपको एक्टिव रखेगा। सबसे पहले अक्सर हम क्या करते हैं, हम मसल्स पर और बोन्स पर काम करना शुरू कर देते हैं थ्रू एक्सरसाइजेस, थ्रू योगा। नहीं, आपने सुबह सबसे पहले ब्रेन पर काम करना, यानी कि जो अभी मैं आपको प्रैक्टिस बताने जा रही हूं, आपने 6 राउंड सिर्फ वो करने हैं। वो 6 राउंड पूरा दिन आपको पूरी तरह से एनर्जाइज रखेंगे। यदि आपके पास 15 मिनट के बाद टाइम होता है तो आप वर्कआउट कर सकते हैं, अदरवाइज आपका फिर वर्कआउट का टाइम होगा शाम को 5 बजे, यानी यदि आप 1 बजे लंच करते हैं उसके 3 से 4 घंटे के बाद। तब आपने कौन सी प्रैक्टिसेस करनी है, वो प्रैक्टिसेस करनी है जो प्रॉब्लम्स आपकी बॉडी में है। सपोज बैक पेन है, डायबिटीज है, थायराइड है, नी पेन है, नेक पेन है, स्पाइनल स्पॉन्डिलाइटिस है, जो भी है उससे रिलेटेड आपने वर्कआउट करना है सिर्फ 15 मिनट्स, ठीक है? तो ये आपका आपका एक शेड्यूल हो गया कि 15 मिनट्स हमने सुबह एयर थेरेपी को दिए और 50 मिनट्स हमने शाम को वर्कआउट को दिए। तो आपका वो जो शेड्यूल है वो आपको एंजॉय देगा, एनर्जाइज करेगा, आप बोर नहीं होंगे। और 30 मिनट्स की वॉक, यानी 1 घंटा काफी है आपके लिए। क्यों काफी है? क्योंकि आप उसे बिल्कुल रिलैक्सिंग मोड में करेंगे, राइट? अब सबसे पहले आप ब्रीदिंग सीखिए, ब्रीदिंग टेक्निक्स। चलिए जी, कंफर्ट जोन में आइए, बिल्कुल बैक स्ट्रेट रहेगा। आप चेयर पर हैं, बेड पर हैं, जहां पर भी हैं, अपना बैक स्ट्रेट रहेगा, बिल्कुल ऐसे बैक बिल्कुल स्ट्रेट रहेगा आपका, ठीक है? स्पाइन बिल्कुल स्ट्रेट। अब सबसे पहले हम राइट हैंड को यूज करेंगे, यानी कि राइट हैंड इंडेक्स फिंगर। Use your right hand index finger, right? और right nostril से right hand index finger को lock कर देंगे। Eyes close. Connect with your lungs. Connect with your lungs. जहां पर श्वास अपने आप generate होती है। कॉन्सेंट्रेशन एक्सेल कोऑर्डिनेशन लंग्स, यानी कि आपने राइट नोस्ट्रिल को लॉक करना है और लेफ्ट से स्मूथली श्वास को थ्रो करना है लाइक अ फ्लावर। एक इमेजिनेशन कि जैसे हम फ्लावर को फेंकते हैं, इस तरह आपने श्वास को फेंकना है 1 सेकेंड में। लुक हियर, इस तरह स्टार्ट 20 राउंड। राइट नोस्ट्रिल लॉक फ्रॉम राइट हैंड इंडेक्स फिंगर, डू ब्रीदिंग फ्रॉम लेफ्ट नोस्ट्रिल, कॉन्सेंट्रेशन एक्सेल कोऑर्डिनेशन लंग्स, लाइक अ फ्लावर, थ्रो योर ब्रीथ लाइक अ फ्लावर। स्टार्ट, वन टू three, four, imagination, flower, five,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stop. Difference between both nose tails. Next, left nose tail lock, right nose from left hand index finger. Left nose tail lock from left hand index finger. Concentration, exhale, coordination, lungs from right nose tail. Throw your breath like a flower. 20 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Stop. ममता अरोड़ा आंटी, आपका ब्रीदिंग के साथ बॉडी मूवमेंट्स हो रहा था, जब आप ब्रीदिंग करेंगे तो बॉडी मूवमेंट्स नहीं होंगे. नेक्स्ट, प्रेस योर नीज एंड स्पाइन स्ट्रेट. Concentration, exhale, coordination, lungs from both nostrils. Yani lungs mein shwas apne aap generate hoti hai, jis tarah jameen se pani apne aap generate hota hai. Right? Hamara kaam hai mug se usko fekna. Aur is waqt hamara kaam hai ki jo lungs mein shwas automatically aa rahi hai, use phool ki tarah fekna. Start from both nostrils. 1, 2, 3, 4. प्लीज इसे प्रैक्टिकली करना है. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Stop. Relax. Relax करना है, बिल्कुल relaxing mode में. आप bed पर हैं तो शवासन, और यदि chair पे हैं तो इस तरह आपने relax करना है. बिल्कुल पीछे टेक लगाइए, सर को बिल्कुल टेक लगाइए. chair पर हैं तो बिल्कुल टेक लगाइए और गर्दन को पीछे hang कर दीजिए. इसी फॉर्म में आप लेंगे एक 1B साउंड. प्लीज लिसन. वन बी साउंड, जिस तरह कान में जब मक्खी भिन भिन आती है वो एक साउंड आती है, उस तरह का साउंड लेना है. 1B साउंड. प्लीज काम आइए. अगर फीलिंग बेटर है तो फिंगर रेज कर दीजिएगा, अगर थोड़ा भी चेंज लगा है तो, और नहीं लगा तो फिंगर डाउन कर दीजिएगा. थैंक यू. नेक्स्ट राउंड की तरफ बढ़ रहे हैं. ये था कि हमारी जो बेस स्टेबल नहीं थी,
हमने सबसे पहले अपनी ब्रीदिंग को स्टेबल किया। अब हम आगे बढ़ रहे हैं अपनी ब्रीदिंग स्ट्रेंथ को बूस्ट करने के लिए, यानी कि लंग्स की कैपेसिटी को बूस्ट करने के लिए, ताकि हम लॉन्ग एंड डीप ब्रीदिंग कर सके, जो हमें प्राणायाम या मेडिटेशन में बहुत ज्यादा जरूरी है। जब तक बॉडी के अंदर ब्रीदिंग फ्लो लॉन्ग साइलेंट एंड डीप नहीं होगा, तब तक प्राणायाम पॉसिबल नहीं। राइट नोस्ट्री लॉक। अब आपने इन आउट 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 करना है। ठक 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 ठक। किरण केसवानी आंटी बिल्कुल सीधा बैठ जाइए प्लीज। बिल्कुल राइट नोस्ट्री को लॉक करना है और लेफ्ट से ठक ठक। मेरा एक हम्बल रिक्वेस्ट है, यदि मुझे सबका कैन यू प्लीज ऑन योर वीडियोस, इससे मुझे बहुत हेल्प मिलेगा आप सबको राइट डायरेक्शन देने में। प्लीज ऑन योर वीडियोस, इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, थैंक्स अ लॉट। राइट नोस्ट्री लॉक एंड ठक ठक। इन आउट इमेजिनेशन क्या करनी है, एंट्रेंस पे कोई आया फिर गया, फिर आया फिर गया। आउट वन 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 टू वन टू वन टू वन टू वन टू वन टू वन टू, यानी ठक ठक। अब आपने रिदम पर कॉन्सेंट्रेट करना है। शॉर्ट ब्रीदिंग, ब्रीथ को अंदर तक नहीं लेके जाना है, सिर्फ रिदम पर कॉन्सेंट्रेट, ओनली 50 टाइम्स। बहुत माइल्ड ब्रीदिंग होनी चाहिए, आपने ब्रीथ को एंजॉय करना है। टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर स्टॉप। मणिधर अंकल, सिर्फ एक नोस्ट्रिल से करना था, यानी कि राइट नोस्ट्रिल लॉक फ्रॉम राइट हैंड इंडेक्स फिंगर। रिलैक्स। लेफ्ट नोस्ट्रिल लॉक फ्रॉम लेफ्ट हैंड इंडेक्स फिंगर। डू प्रैक्टिस फ्रॉम राइट नोस्ट्रिल, ठक ठक। कीप स्माइलिंग ऑन योर ब्यूटीफुल फेस प्लीज। स्टार्ट वन टू ठक ठक, यानी इनहेल एक्सहेल इनहेल एक्सहेल, बट डीप ब्रीदिंग नहीं करना है। स्टार्ट टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव स्टॉप। रिलैक्स। Spine straight. Keep your fingers inside the nose. Then tap tap. Neelam Khanna aunty, are you okay? Yeah. Start. Tap tap per concentration 30 times. Start. 1, 2, 3, 4. अंकल मंडील वाला अंकल केपी अंकल केपी अंकल केपी अंकल लुक हियर, दोनों फिंगर्स को इस तरह नोस्ट्रिल का साइड में रखना है ऐसे। देन ठक ठक फ्रॉम बोथ नोस्ट्रिल्स। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, relax. Stay relaxed. Like a shavasana. Complete relax. Eyes closed and feel of changes. आपने 150 ब्रीदिंग कंप्लीट किया है।
इट्स अ बेसिक प्रोसेस फॉर बिगनर्स. ये आप रेगुलर 50, 60, 100 तक ये बहुत इजीली जाता है विद इन वीक. यदि आप रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो आप विद इन वीक 100 तक आराम से पहुंच जाएंगे. 800 to 900 यदि ब्रीथिंग स्ट्रोक्स आप रेगुलर लेंगे और उसको लेने का समय होता है 8 to 10 minutes, आप अपने अंदर एक बहुत डिफरेंट चेंजेस पाएंगे, बिल्कुल डिफरेंट चेंजेस. इसलिए सबसे पहला जो प्रोग्राम है अपनी वेलनेस के लिए, ये आपका है ब्रीथिंग, राइट. उसके बाद जो योगिक थेरेपीज होती है वो आपका जो डिसीज है, बॉडी का जो इश्यूज है, ठीक है. सबसे पहली बात तो मैं इनके आपको प्लस पॉइंट्स बताती हूँ कि जिनको डायबिटीज है, ये एयर थेरेपी डायबिटीज में आपको बहुत हेल्प करे. सेकेंड थिंग, जिनको ब्लड प्रेशर है हाई या लो, लो बीपी में तो ये आपके लिए अमेजिंग है, अमेजिंग. और हाई बीपी में जितना ज्यादा आप अपनी लेफ्ट साइड को एक्टिव रखेंगे, यानी कि पैरासिंपैथेटिक वेव, चंद्र नाड़ी, आपके इमोशंस बैलेंस रहेंगे. ये 6 राउंड हैं जो बेसिक हैं. जो बाकी 3 राउंड हैं, चंद्र भस्त्रिका, सूर्य भस्त्रिका एंड सूर्य चंद्र भस्त्रिका, वो जब आप ये प्रैक्टिसेस में परफेक्ट हो जाएंगे, यानी कि अभी तो हमने सिर्फ 20-25 तक किए हैं, जब आप 50-50 के सभी स्ट्रोक्स लेने लगेंगे, उसके बाद हम आगे के 3 प्रोसेस करना शुरू करेंगे. क्योंकि तो हमें एनर्जी को बढ़ाना है, हमें थकना नहीं है. हमेशा कम करिए बट परफेक्ट करिए, जितना भी करते हैं परफेक्ट करिए. आप 2 प्रैक्टिस लेते हैं तो वो परफेक्ट कीजिए. नेक्स्ट, एंजाइटी पर मैं बात कर रही हूँ कि किस तरह 5 to 7 minutes में हम अपनी एंजाइटी को रिड्यूस कर सकते हैं. एंजाइटी कितने लोगों को है, फिंगर रेज कीजिए, क्योंकि तो मुझे एक अलग अलग कैमरे से देखना होगा. फिंगर रेज कीजिए. एंजाइटी या रात को प्रॉपर नींद नहीं आती है. यस, 2. अभी रखिए, कितने लोगों को रात को नींद नहीं आती है. गुड, चलिए जी, रिलैक्स हो जाइए. प्रॉपर नींद नहीं आना, इसका मतलब वेलनेस तो हो ही नहीं सकता, ठीक है. नींद ना आने के 3-4 कारण है. यदि हम सबसे बात करें तो सबका अलग अलग प्रॉब्लम होगा नींद ना आने का. काफी लोगों बोलेंगे हमें टेंशन है ही नहीं, हमें कोई टेंशन नहीं है, बस पता नहीं क्यों नींद नहीं आती. काफी लोग नींद ना आने को एज फैक्ट समझते हैं कि एज फैक्टर है. जी नहीं, एज फैक्टर नहीं है नींद ना आना. निकाल दीजिए दिमाग से. 18 से 65 एज तक आप यूथ में आते हैं, 65 से 80 तक हम सीनियर सिटीजन में आते हैं, सीनियर 80 के बाद आप ओल्ड एज में आते हैं. और एज इज जस्ट अ नंबर. एज का नींद ना आना से या किसी भी बीमारी से कोई लिंक नहीं है. प्लीज इस बात को माइंड में सेट कर लीजिए. कभी भी ना किसी से यह बात कीजिए और कोई आपको बोलता है तो सुनना भी नहीं है. एज है, प्रॉब्लम हो गई. एक छोटी सी बात की आप में से सपोज हम 65 एज ग्रुप को निकालते हैं, तो जो 65 एज ग्रुप है क्या सबकी सेम फिजिकल प्रॉब्लम्स है? नहीं होंगी. तो एज कहां से फैक्टर हो गया? एज फैक्ट का मतलब है कि इस एज में सबको ये प्रॉब्लम होती है. क्लियर है ना, सिंपल बात है. तो कोई भी प्रॉब्लम वो एज फैक्ट नहीं है, वो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है. उसी के लिए हम बात कर रहे हैं, हम जो मिले हैं, लाइफस्टाइल मैनेजमेंट, वेलनेस, वो सब एक ही बात है. ये 6 प्रैक्टिस जो आपको बताई हैं, ये आपको एक खूबसूरत दिनचर्या देने में, रूटीन शेड्यूल देने में
हेल्प करेंगी। और जब आपका शेड्यूल अच्छा होगा, एक दिन अच्छा होगा, दो दिन अच्छा होगा, तीन दिन अच्छा होगा, तो लाइफ भी हेल्दी होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, वो जो ग्राफ है वो बढ़ता जाएगा। ठीक है, अपने ऊपर आर्मी रूल्स फॉलो करने, एज फैक्ट की रिड्यूस एंजाइटी को कैसे करना है। सबसे पहले तो ये कि आप बैठे हैं कहीं पर भी, यानी आप बेडरूम में लेटे हैं, ड्राइंग रूम में चेयर पे बैठे हैं, डाइनिंग टेबल पे बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं, आपको कोई एक नेगेटिव थॉट आ गया। अब आपने उस नेगेटिव थॉट को या कोई चीज जो आपको अच्छी नहीं लग रही है, पता चल जाता है ना, कुछ चीजें सोचना बहुत अच्छा लगता है और कुछ से डिस्टर्बेंस होती है, चिंता होने लगती है। तो जिन चीजों से आपको चिंता होने लगे या आपको गुस्सा आने लगे या एंजाइटी फील होने लगे, तो सबसे पहले जहां पर भी जिस पोजीशन में आप थे, उस पोजीशन में जब आपको वो थॉट आया है, तो सबसे पहले आपको वहां से खड़े हो जाना है। आप चेयर पे बैठे हैं तो खड़े हो जाइए, बेड पे लेटे हैं तो खड़े हो जाइए, डाइनिंग टेबल की चेयर पे बैठे हैं तो खड़े हो जाइए। और खड़े होने के बाद आपने 7 स्टेप आगे बढ़ना है, और वो जो 7 स्टेप होंगे वो आपकी लॉबी या बालकोनी की तरफ होंगे, जहां से आपको आकाश या पौधे के हरे पत्ते तो एटलीस्ट नजर आएंगे। वो सब आप अपने घर में जहां भी 7 कदम बढ़ाएंगे, आपको डेफिनेटली आकाश या पौधे नजर आएंगे। ठीक है, 7 स्टेप आगे बढ़ने का मतलब है कि लॉबी की साइड बढ़ना है, जहां से आकाश और ग्रीनरी नजर आएगी, और आप वहीं पर बैठ जाएंगे। वहां पर बैठने के बाद आपने एक प्राणायाम करना है, चंद्रभेदी प्राणायाम। जैसा कि हमने स्टार्टिंग में बात किया था कि जो मून साइड है वो हमारे इमोशंस को रिप्रेजेंट करती है, जितना मून साइड हमारा वीक होगा, इमोशंस लो होंगे, फीलिंग्स लो होगी, लो फीलिंग्स की वजह से, लो फीलिंग भी नींद ना आने की एक वजह है, वजह नंबर 1 लो फीलिंग। नींद आने की बहुत सारी वजह होती है, ठीक है, तो ये वजह नंबर 1 है। तो आपने चंद्रभेदी प्राणायाम करना है। कैसे करना है? बिल्कुल सीधा बैठे, राइट हैंड यूज किया, राइट हैंड की मिडिल 2 फिंगर्स एंड थंब को हमने लिया ऐसे, यूज योर राइट हैंड, मिडिल 2 फिंगर एंड थंब टूगेदर, यूज योर राइट थंब फॉर राइट नोस्टिल, LSD लिख लीजिए, लॉन्ग साइलेंट एंड डीप। धीरे धीरे लेफ्ट नोस्टिल से इनहेल किया। हाँ, हम बात कर रहे थे, ready to start? Yes, you can begin. जहां भी हम हैं वहां से हमें 7 स्टेप यानी कि ग्रीनरी और आकाश की तरफ बढ़ना है, और हम जहां भी हैं वहां बैठकर हमें एक प्राणायाम करना है, इट्स अ चंद्रभेदी प्राणायाम, राइट? कैसे करना है? मिडिल फिंगर्स और थंब को हमें इस तरह से कनेक्ट करना है, ऊपर थंब और राइट नोस्टिल, डीप इनहेल फ्रॉम लेफ्ट नोस्टिल एंड एक्सहेल राइट नोस्टिल, रिपीट अगेन, inhale from left, exhale from right, inhale left, exhale right। इस प्रैक्टिस को रिपीट करना है 7 टाइम।
ओनली 7 टाइम. आप उसी टाइम पर 5 to 7 मिनट्स में उस नेगेटिव सिचुएशन से बाहर निकल आएंगे इंस्टेंटली. गॉट इट? एनी डाउट? एनी डाउट? आगे बढ़े. प्लीज ऑन योर कैमराज, इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट. प्लीज एवरीबॉडी ऑन योर कैमराज प्लीज. हैव यू एनी क्वेश्चन? अदरवाइज हम आगे बढ़ते हैं. नींद ना आने का एक वजह ये, ठीक है, हमने सबसे पहले, क्योंकि अगर नींद प्रॉपर नहीं आती तो वेलनेस पॉसिबल नहीं है, मेंटल वेलनेस. और नींद ना आना इट्स अ कॉज ऑफ मेंटल डिस्टर्बेंस. कहीं ना कहीं कुछ अच्छा नहीं है अंदर से या इम्बैलेंस है. तो ये जो हमने अभी एक राउंड किया कि 5 to 7 मिनट्स में किस तरह हम उस नेगेटिव सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं जो हमें एंजाइटी या डिप्रेशन की तरफ लेकर जा रहा है, क्योंकि तो हमें उस टाइम पर उसको टाइम नहीं देना है डेवलप होने के लिए, स्प्रेड होने के लिए. गॉट इट? प्लीज रेज योर फिंगर. गॉट इट? सेकेंड क्वेश्चन, नींद ना आने का कारण होता है कि कई बार हम घर में हैं, जैसे इस टाइम पर तो सभी लोग घर में हैं, तो आप घर में प्रॉपर 2 से 3 घंटे दिन में सो चुके होते हैं, या पूरा दिन आप एक ही जगह पर बैठकर रेस्ट करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो वो दूसरा कारण होता है रात को नींद ना आना. यानी कि जरूरत से ज्यादा रेस्ट करना. थर्ड रीजन भी सेम है. थर्ड रीजन बिल्कुल इसके ऑपोजिट है कि जरूरत से ज्यादा रेस्ट लेस होना भी, रेस्टलेसनेस भी नींद ना आने का थर्ड कारण होती है. सपोज आप सुबह 6 बजे से लेके रात को 8 बजे तक कंटिन्यूसली वर्क कर रहे हैं, आप कभी ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रहे हैं, कभी लंच की तैयारी कर रहे हैं, जो बीच में टाइम मिल रहा है फोन पर हम बात कर रहे हैं, उसके बाद कुछ पुराने कामों को लेकर बैठ जाते हैं, उसके बाद हम मार्केट चले जाते हैं, उसके बाद हम शाम को आते हैं कि चल भाई योगा भी कर लेते हैं, 20 मिनट का टारगेट तो पूरा करना ही पड़ेगा, फिर रात को खाने का टाइम हो जाता है. तो अब ये क्या होता है कि रात को आप 10 बजे, सुबह 6 बजे के बाद रात को ठीक 9-10 बजे के आसपास आप बेड पर आते हैं, उससे नींद उस रात आपको बिल्कुल नहीं आई. अगर नींद आ भी जाती है, क्योंकि बॉडी थकी होती है, तो 2 घंटे के लिए वो आपको नींद आएगी, आपकी 3 से 4 घंटे के अंदर यानी 1.5-2 बजे के आसपास नींद खुल जाएगी. अक्सर आपने ये नोटिस किया होगा कि 2 से 2.5 बजे के बाद अक्सर लोगों को नींद आना बंद हो जाता है, यानी कि आंख खुल जाती है और उसके बाद नींद नहीं आती. ये सच है या गलत है? 2-2.5 बजे का टाइम होता है जब आपको एकदम आंख खुलती है. फिंगर रेस करके बताइए. 1. हाँ जी, राइट. ये 2-2.5 बजे के आसपास का टाइम होता है जिस टाइम पे हमारी आंख खुलती है, फिर उसके बाद हमें नींद आनी शुरू होती है 5 बजे के आसपास, जो हमारा उठने का टाइम होता है, क्योंकि वो उठने का टाइम होता है, फिर हम उठ जाते हैं तो हमें पूरा दिन एक टायर्डनेस फील होती है. राइट. तो इसी के लिए अब आपको बताते हैं कि सेकंड राउंड नींद लाने के लिए क्या करना है. फर्स्ट हो गया कि आपने चंद्रभेदी प्राणायाम करना है, जहां से आपको अपने घर के अंदर से आकाश या पौधा नजर आए, आपने वहां पर बैठकर चंद्रभेदी प्राणायाम करना है. गॉट इट? सेकेंड राउंड आपने क्या करना है? सबसे पहले जब आप रात को बेड पर जाते हैं,
जब आपकी अंदर से ये फीलिंग होती है आई एम रेडी टू स्लीप, ठीक है सब हो गया, अब तो हमें सोना है, अब 10 बजे सोते हैं। सबसे पहले तो नाइट ड्रेस आप सब पहनते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो ड्रेस पूरी तरह से धुली होनी चाहिए, यानी कि फ्रेश ड्रेस पहननी है जब आप रात को सोते हैं, और ढीला कपड़ा होना चाहिए, कॉटन का कपड़ा होना चाहिए। अब आप सीधा बेड पर लेटेंगे नहीं, सबसे पहले आप बेड पर बैठेंगे, और बेड पर बैठने के बाद एक गेट कीपर का रोल प्ले करेंगे। गेट कीपर का रोल प्ले करेंगे, आप गौर से सुनिए, मतलब रात को आप गेट कीपर बन जाएंगे। कहां पर गेट कीपर बनेंगे? अपनी नोस्टिल के गेट कीपर बनेंगे। जिस तरह गेट कीपर गेट पर बैठकर सिर्फ आते और जाते लोगों को वॉच करता है, उसी तरह आप एज अ गेट कीपर ये जो नोस्टिल के दो होल्स हैं इन पर फोकस करेंगे, यानी बॉडी के अंदर जो नेचुरली श्वास आ रही है और जा रही है वो ऑब्वियसली यहीं से आती है और यहीं पर जाती है, आप उसको वॉच करेंगे, यानी कॉन्सेंट्रेशन नेचुरल फ्लो ऑफ ब्रेथ कोऑर्डिनेशन इन फ्रंट ऑफ नोज, यानी नोस्टिल के दो होल्स पर आपका ध्यान रहेगा और आप आती और जाती हुई श्वास को वॉच करेंगे, राइट? आप 2 से 3 मिनट इस चीज को फोकस करेंगे, यानी कि नेचुरल ब्रीदिंग फ्लो को कॉन्सेंट्रेट करेंगे। जितना आपका नेचुरल ब्रीदिंग फ्लो पर फोकस बढ़ेगा आपकी कॉन्सेंट्रेशन पावर बूस्ट होगी। क्लियर हुआ? यानी कि नेचुरल ब्रीदिंग, जब आपका धीरे धीरे स्टेप नंबर 2, जब आपका धीरे धीरे नेचुरल ब्रीदिंग फ्लो पर फोकस बनेगा तो आप नोस्टिल में ब्रीदिंग के टच को फील करेंगे, क्योंकि जब श्वास नोस्टिल के अंदर जाती है तो वो अपना एक टच देती है, आप उस टच को फील करेंगे। उससे आप 5 मिनट तक ब्रीदिंग के साथ कनेक्ट रहेंगे, तो जो पूरे दिन का माइंड में जो बोझ था, जो टॉक्सिन्स थे, वो आपके रिलीज हो जाए। यह है राउंड नंबर 2। राउंड नंबर 3 है जो सबसे पहले हमने बात किया था कि यदि आपका शेड्यूल फिक्स होगा कि आपने 8:30 बजे का प्रॉमिस खुद से किया कि मैं 8:30 पर ब्रेकफास्ट करूंगा, 12:30 PM पर मैं लंच करूंगा, शाम को 4:30 पर मैं शाम का चाय लूंगा, 7:30 पर मैं डिनर करूंगा, अगर आप इस मिशन में सक्सेस हो जाते हैं तो आपको नींद लाने से कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि आपके माइंड में टारगेट्स होंगे। जी, टारगेट्स में 2 चीज कि सुबह 6 बजे एयर थेरेपी के आज 50 स्ट्रोक्स लेने हैं, कल 50 किए थे तो आज 60 करने हैं, और शाम को मुझे कोई भी 3 प्रैक्टिस लेनी है। यदि हम आगे जुड़े रहते हैं तो मैं आपको प्रैक्टिसेस बताऊंगी कि शाम को आपने कोई भी 3 प्रैक्टिस करनी है। ज्यादा योगा मत कीजिए, कोई भी वर्कआउट ज्यादा मत कीजिए। अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग बहुत टाइम से वर्कआउट कर रहे होते हैं लेकिन लाइफ में कोई फर्क नहीं आता, बॉडी में कोई फर्क नहीं आता, बस हम करते जाते हैं लेकिन मेडिसिन चलती रहती है। योगा योगा मेडिसिन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। नींद ना लाने के लिए हमने 3 बातें की हैं। सबसे पहले हमने किया चंद्रभेदी प्राणायाम, सेकंड रात को हम बेड पर आने के बाद ब्रीदिंग पर कॉन्सेंट्रेट करेंगे, थर्ड आपको शेड्यूल अपना सेट रखना होगा, पूरा शेड्यूल सेट होगा, 3 चीजें। और 3 कारण थे कि नींद क्यों नहीं आती। नींद ना आने का कारण होता है कि पूरा दिन जरूरत से ज्यादा आराम करना, दूसरा कारण जरूरत से ज्यादा काम करना, और तीसरा सोचना।
तो सोच को कंट्रोल करना है, नेगेटिव सोच को, थ्रू चंद्रभेदी। शेड्यूल फिक्स करेंगे तो वर्कआउट का एक्सेस नहीं होगा, यानी कि आप ज्यादा आराम भी नहीं कर पाएंगे और ज्यादा काम भी नहीं कर पाएंगे, आपका मैनेजमेंट बढ़िया रहेगा। ये चीज है जो आपको हेल्प करेगी। लेकिन रेगुलर क्या करना है, ये जो आपको 6 राउंड एयर थेरेपी के बताए हैं, अगर डाउट है तो फिर से पूछ लीजिए, ये आपने 110% करने ही करने हैं एट एनी कॉस्ट। रितु हम अनम्यूट कर सकते हैं आप? क्वेश्चंस? यस यस। So Gaurav, can I just request you to unmute? So we'll just take a few questions very, very quickly. Since we've already overshot the time. एक दफा ये छह जो है रिपीट करवा देंगे। Sorry? Yes, repeat. एक दफा छह जो राउंड बताए हैं वो रिपीट करवा देंगे। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, definitely definitely. Look here. मैडम जब आपने सेंटर के टू फिंगर्स को ऐसे करके फर्स्ट फिंगर से ऐसे नोज करना है और इधर से रिलीज करना है, तो ये वाली इधर से बाएं हाथ से कैसे करेंगे, बाएं नासिका से? राइट से तो हो रहा है। लुक हियर, हमने सिर्फ एक ही प्राणायाम का बात किया है, इट्स अ चंद्र भेदी प्राणायाम। हाँ यस यस। आपके पास, हमारे पास दो हैंड है, फर्स्ट हैंड से तो ध्यान मुद्रा, यानी कि लेफ्ट हैंड से ध्यान मुद्रा। ध्यान मुद्रा में हम अपना हाथ अपनी थाई पे रखेंगे। यस। राइट हैंड का मिडिल टू फिंगर एंड थंब लिया, थंब से राइट नोस्टिल को लॉक किया। थंब से करना है? थंब से राइट नोस्टिल को लॉक किया और लेफ्ट से LSD लिख लीजिए, LSD लॉन्ग साइलेंट एंड डीप। लेफ्ट से हमने लॉन्ग साइलेंट एंड डीप इनहेल किया और राइट से लॉन्ग साइलेंट एंड डीप एक्सहेल किया। देन फिर उस प्रोसेस को रिपीट किया, यानी कि लेफ्ट से इनहेल। बस मुझे राइट से फिंगर्स का ही था। आप कोई भी प्राणायाम करेंगे, चाहे आप नाड़ी शोधन करेंगे, चंद्रभेदी करेंगे, आपका फिंगर्स का यही रहेगा। ये बेसिक फॉर्मूला होता है, मिडिल टू फिंगर एंड थंब। अगर किसी और उंगली से कर ले, हमारी तो आदत ही अंगूठे और फर्स्ट फिंगर। वो अगर कंफर्टेबल नहीं है आप इस तरह से, तो काफी लोग ऐसे भी करते हैं, बट ये बॉडी को एक तरह से अलर्ट रखता है। ओके ओके, थैंक यू। हाँ जी, 6 राउंड आप नोटिस कर लीजिए, जो आपने सुबह वॉशरूम से आने के बाद, आपका सबसे पहले पानी जरूर पीना है, बिना पानी के कोई एयर थेरेपी नहीं चलेगा। चलिए जी, राइट नोस्टिल लॉक, कॉन्सेंट्रेशन एक्सहेल। आपने इमेजिन, यानी कि हमारी लंग्स में श्वास जनरेट हो रही है, हमें फूल की तरह लेफ्ट नोस्टिल से 20 टाइम उस श्वास को फेंकना है। फूल की जब बात चलती है तो सॉफ्टनेस अपने आप फील होती है, तो आपने सॉफ्टली श्वास को फेंकना 20 टाइम लेफ्ट से होने के बाद, अब लेफ्ट हैंड इंडेक्स फिंगर से लेफ्ट नोस्टिल को लॉक करना है और राइट से 20 टाइम श्वास को फेंकना है। दो राउंड क्लियर हो गए। सबसे पहले राइट नोस्टिल को लॉक करना है, लेफ्ट से करना है, फिर लेफ्ट नोस्टिल को लॉक करना है, फिर राइट से फेंकना है, फिर दोनों नोस्टिल से श्वास को फेंकना है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ। ये 3 राउंड हो गए जिसमें हमें श्वास को सिर्फ फेंकना है। स्पीड से फेंकने हैं? स्पीड से नहीं, फूल की तरह, फूल की तरह। ओके ओके। स्पीड तो कहीं योग में वर्ड ही नहीं है। स्पीड आप डिक्शनरी से क्रॉस कर दीजिएगा, स्पीड है ही नहीं कहीं। स्पीड का हम बात ही नहीं करेंगे कभी भी। फूल की तरह लेना और फूल की तरह छोड़ना, इसमें आपने लेना नहीं है, इसमें सिर्फ आपने फूल की तरह फेंकना है।
फेंक रहे हैं। तीन राउंड हो गए, सबसे पहले हमने लेफ्ट से फेंका, फिर राइट से फेंका, फिर दोनों से फेंका। अब अगला राउंड है भस्त्रिका। भस्त्रिका की जो ओरिजिनल फॉर्म होती है वो होती है ये आपने कभी भी नहीं करना, क्रॉस। इस पर भी हमने क्रॉस किया। ट्रिपल एस लिखिए, ट्रिपल एस, शॉर्ट सॉफ्ट स्मूथ ब्रीदिंग विद रिदम। रिदम कैसी, हमने फिर से वही प्रोसेस लिया, राइट नोस्टिल को लॉक किया, लेफ्ट से ठक ठक किया, फिर लेफ्ट नोस्टिल को लॉक किया लेफ्ट हैंड इंडेक्स फिंगर से, राइट से ठक ठक किया, और फिर दोनों नोस्टिल, दोनों फिंगर्स को नोस्टिल का साइड में रखा और ठक ठक किया। ये हैं हमारे छह राउंड। मैम पानी जो मॉर्निंग में पीना है वो नॉर्मल या गरम? कोसा, कोसा, कोसा वर्ड आप समझते हैं? रूम टेम्परेचर से, जो रूम टेम्परेचर पे पानी होता है उससे थोड़ा सा ज्यादा गर्म। वी कैन से इट वार्म, ल्यूक वार्म। हाँ, ल्यूक वार्म वाटर, यस। हाउ मेनी ग्लासेस? Three or two? Only one. Okay. कभी भी दो ग्लास पानी एक साथ मत पीजिए। Okay. पहले आपने एक ग्लास पानी लिया, 10 से 15 मिनट के बाद आप सेकंड ग्लास को इंटेक लेंगे। कभी भी दो तीन ग्लास इकट्ठा मत पीजिए। अगर कैपेसिटी है तो पी सकते हैं, जबरदस्ती नहीं पीना पानी। कि आपको किसी ने बोला कि तीन ग्लास पानी पीना है तो कैपेसिटी नहीं है, फिर भी हमने तीन ग्लास पानी पिया, नहीं। जब तक आप कंफर्टेबल हैं आप पानी लीजिए। I put some lemon also in the morning in that warm water. Yes. I put some lemon drops. Lemon drops. Lemon drop के अलावा 6 तरह के वाटर्स होते हैं, 6 तरह के वाटर्स होते हैं जो आप ले सकते हैं। सबसे पहले जीरा वाटर। Which water? जीरा वाटर। जीरा, जीरा। सेकेंड धनिया वाटर। थर्ड मेथी दाना वाटर। मेथी दाना होता है येलो। फोर्थ हनी एंड लेमन वाटर। डायबिटिक्स होने के चलते हनी नहीं देते। डायबिटीज के, जिनको डायबिटीज है उन्हें मेथी दाना वाटर देना चाहिए, मेथी दाना वाटर। जिनको डायबिटीज है उन्हें कम से कम वीक में 3 बार मेथी दाना वाटर लेना चाहिए। इन समर में एक सेकेंड पहले आप पहले पूरे 5 वाटर लिखिए, फिर मैं बताती हूँ, फिर सेशन हम ओवर करेंगे। एक अजवाइन वाटर। 5 तरह के वाटर हो गए, अजवाइन हो गया है, मेथी दाना हो गया है, जीरा वाटर हो गया है, धनिया वाटर हो गया है, और नींबू हनी एंड लाइम वाटर हो गया है। ठीक है, 5 तरह के वाटर है। कैसे करना है? सपोज आपने जीरा वाटर लिया तो 1 चम्मच जीरा रात को आप 1 ग्लास गर्म पानी में भिगोकर रख देंगे। सुबह उस पानी को एज इट इज आप गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद जब वो पानी 25% तक रिड्यूस हो जाएगा, आप उसे रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने दीजिए 10 मिनट, फिर उसको छान के आपने पीना है।
इसी तरह आपने रोज अलग अलग वाटर करना है। मेथी दाना जिस दिन आप लेंगे तो मेथी दाने को भी रात को आपने पहले अच्छे से सोक करना है, आफ्टर दैट उसे बॉईल करके रिड्यूस करना है 25%, फिर आपने लेना है। तो इस तरह पांच अलग अलग तरह के वाटर, आपका मील रेगुलर एक जैसा नहीं होना चाहिए, आपका वर्कआउट रेगुलर एक जैसा नहीं होना चाहिए, और आपकी जो वाटर्स हैं वो भी, इससे क्या होता है कि जितना आप मल्टी फ्रूट्स आपके रोज एक जैसे नहीं होने चाहिए, यदि सीजन में दो फ्रूट चल रहे हैं तो बदल बदल के लीजिए, वर्कआउट भी आप करते हैं तो बदल बदल के कीजिए, एक जैसी प्रैक्टिस रोज नहीं करनी। ये भी हमारे लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट में, हमारी लाइफ की वेलनेस में इंक्लूड होता है। चेंज रहना चाहिए वाटर में, फूड में, डाइट में और वर्कआउट में, लाइफस्टाइल में। रेगुलर आपको टाइम से सेम होने चाहिए, लेकिन आपका जो मील है वो डिफरेंट होना चाहिए, वर्कआउट डिफरेंट होना चाहिए, राइट? एनी क्वेश्चन? थैंक यू वेरी मच, माय प्लेजर, माय प्लेजर। व्हाट अबाउट सिक्स टाइप्स ऑफ वाटर? सो मच तनु, मतलब फॉर एन एक्सीलेंट एक्सीलेंट Thank you very much. Thanks a lot. That was the last question that we took. So please. Thank you so much. It was a wonderful, wonderful and a fabulous session. And I love the way that you were explaining things. Itne clear cut and concise way mein, I don't think we've had anyone. Hum log bahut theory ki baat karte, but you were very clear. Very, thanks a lot. Candid thank with your you. Words. And bas ye karna hai and ye nahi karna hai. There were no two ways about it. There were no gray areas. There was only black and there was only white. And I think jo aapne kuch cheeze boli hai, I know everybody does yoga and all that, but aapne thode different way se bola hai, ki hume kitna karna chahiye, jaise food khana chahiye, kitne hume apna schedule pe rehna chahiye, bilkul. Kai bar hum log bahut, that is common. Hamare matlab like we all are never very particular. Thoda bahut upar niche hum karte hain, but you're very clear about the fact that bilkul time pe hi khana hai and schedule khud set kariye and khud hi follow kariye and make sure that you know that even 15 minutes are not acceptable. So bada hi fauji disciplined way tha, jaise aapne kahin pe army ki bhi baat kari and absolutely I could feel that. कि इस डिसिप्लिन में कोई हियर एंड देयर नहीं है, बस जो है वो वही है। आर्मी रूल्स फॉलो करने हैं अपने ऊपर। हां, दैट्स व्हाट आई अंडरस्टूड, दैट्स व्हाई आई यूज दिस पर्टिकुलर टर्म, बिकॉज़ हम कहते हैं कि फौज में सब बड़े ही डिसिप्लिन होते हैं, मतलब इतने बजे उठना है, इतने बजे सोना है, इतना ट्रेनिंग ही पूरी इस बात पे होती है। सो द वे यू हैव ऑल्सो गॉन अबाउट इट इज वेरी क्लियर कि हम अपने लिए जो शेड्यूल फिट करते हैं बस वो बिल्कुल आर्मी स्टाइल डिसिप्लिन वे में फॉलो होना चाहिए। एंड इवन जो आपने टिप्स दिए हैं अबाउट स्लीपिंग एंड प्राणायाम कितना करना है, चेंज करना है एंड यू नो हाउ वी टेंड टू डू थिंग्स इन अ कंफर्ट जोन, बट आपने कहा लॉबी में जाके करिए या बालकनी में करिए, व्हेयर यू सी द ग्रीनरी और द ब्लू स्काई व्हिच गिव्स यू दिस फील ऑफ ओपननेस। वंडरफुल वंडरफुल टिप्स एंड आई थिंक आपने बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड हेल्थी टिप्स हैं जो हमारे साथ शेयर करें। And actually speaking, finding mental peace in this chaotic times is in fact the biggest achievement that we can have in whichever way we can get it. So, if one is mentally fit, then everything is always fine. And the rarest and the biggest wealth hamari yehi hai, jo mental peace jise hum kehte hain, jo bade rarely hi hamein milti hai. So, because इतने सारे thoughts, इतनी सारी चीजें, जैसे आपने sleeplessness की भी बात करी, so actually very very useful tips that you've given us. Thanks a lot. Nice to see you all. Thanks to give me a chance. Thank you, Imoha, and thank you all of you. I love you. Bye. Wonderful having you, Tanu, and we hope that we have more sessions with you. And एक छोटा सा tip आपने share करा है, and of course we would want to go more into details with other tips also. And the come other again. informative things that you are going to tell us. So, कुछ ही लाइनों से खत्म करूंगी अभी. जैसे आपने पूरा कहा, ये air therapy पे आपने ये पूरा बात करी है. So, वायु जिसे कहते हैं,
तो वायु ही शांति का आधार है. I'll just request everyone to please mute now, as since I'm just closing, I'll request everyone to make sure that their mics are closed, please. Right. So वायु ही शांति का आधार है, प्रकृति शांति का प्रतीक है, मन स्थिति शांति का मार्ग है, और मानव जीवन शांति का दान है. Beautiful. तो अगर हम शांत हैं, हमारा मन शांत है, तो हमारा जीवन साकार है. So with this, thank you so much everyone for joining in into this fabulous session that we had with Tanu. And now we will see you all tomorrow morning at 8 o'clock for a physiotherapy session, and at 12 for a practice session, and evening, of course, I meet you all in the Elder Art, in our Elders first ever festival. So till then, be healthy, be safe, and be disciplined. Thanks a lot. Bye. Right. Thank you so much, Tanu, once again. Bye. फिर आइएगा.